देख ये वाला ब्लैक फ्रिज बढ़िया है ना। ये बढ़िया यार, इसमें तो दो दो दरवाजे हैं। अरे हाँ, इसमें तो सारा सामान आ जाएगा हमारा खाने पीने का। यार लेकिन मुझे व्हाइट वाला भी अच्छा लग रहा है। यूँ तो फिर सिल्वर भी ठीक है। अच्छा फिर यूँ तो ये ब्लैक मैट वाला भी ठीक है। हाँ तो ले ले फिर मैट ब्लैक वाला। मैं तो एक ग्लास ब्लैक वाला ही लूंगा। यार वो नहीं, यही लेना है। यार तू मेरी मानती क्यों नहीं यार है? मुझे ना वो फ्रिज में पिन कोड वाला खाना चाहिए जिसमें मैं अपनी चॉकलेट छुपा सकूं तुझसे। यार तू चॉकलेट के लिए ये वाला फ्रिज ले रही है? अरे ये ले तू, ये 10 रुपए रख, जा जितनी चॉकलेट खानी है तो खा ले। फ्रिज तो अपन यही वाला लेंगे। अच्छा ठीक है, मैं इसकी चॉकलेट लेकर आ रही हूँ, तू करा ले वो वाला फ्रिज पैक, हम वही वाला लेंगे। बाय। चलो हो गया काम। फ्रिज तो यही वाला लेंगे हम, है ना सब्सक्राइबर? सही है ना?